बाप की दुआ तो अंबिया से मिला देती है ये बनी इसराइल कौम का वाक्य है अहादी से मुबारक में भी इसको बयान किया गया जिसका मफहम है कि हज़रत मूसा सलात वसलाम आपने एक दिन दुआ की रब तला की बारगाह में कि बारी तला जन्नत में मेरा हमसाया कौन होगा मूसा कलीम आपने दुआ की कि बारी तला जन्नत में मेरा हमसाया कौन होगा तो रब तला ने फरमाया कि ए मूसा फलां इलाके में फलां शहर में एक कसाई रहता है वो जन्नत में तेरा हमसाया होगा तो हजरत मूसा लला सलाम इस इश्तियाक में घर से निकले कि मैं जाकर देखूँ तो सही कि वो कौन सा ऐसा बंदा है कि जिसको रब तला ने जन्नत में मेरी हमसायगी अता कर दी है उसने कौन सा अमल किया हज़रत मूस आलि सला सलाम ढूंढते ढूंढते उस कसाई के पास पहुँचे और जाकर बोला कि मैं दूर से आया हूँ और वो जानता भी नहीं था कि ये रब का कलीम है ये नबी है बोला कि मैं मुसाफिर हूँ रात कयाम करना चाहता हूँ आपके पास तो वो कसाई जो था वो जो नौजवान था उसने मोस्ट वेलकम उसने सौ बेस मिला सरकार आप हमारे घर ने हमारे मेहमान बने उस कसाई ने हज़रत ही सलात सलाम को अपने पास लिया और अपने घर लेकर गए खाना बनाया अमूमन ये होता है कि जब घर में मेहमान आ जाए तो हम गोश्त का कर इंतज़ाम करते हैं तो उस नौजवान ने भी वैसा किया खाने का इंतज़ाम किया और खाना खुद बनाया खाना खुद बनाने के बाद हज़रत मूसा सलात देख रहे हैं और इस टो में थे कि इस बंदे का वो कौन सा अमल है जिस वजह से रब ताला ने इसको इतना बड़ा मकाम दिया मैं वो काम देखूं तो क्या देखा कि उसने खाना बनाया खाना बनाने के बाद एक चारपाई पर बूढ़ी औरत जो उठने से भी लाचार है उसको उठा के बिठाया उसको सहारा दिया फिर उसके दांत भी नहीं थे मुंह में निवाला चबा कर नरम करके मुंह से निकाल कर उस बूढ़ी औरत को खिला रहे हैं और वो बूढ़ी औरत जब वो खाना खा लेती है फिर उसके बाद ये सारा माजरा रब के कलीम देख रहे हैं और वो बूढ़ी औरत जब वो खाना खा लेती है तो वो अपने बच्चे को कुछ कहती है मुँह में तो वो बच्चा हंस के उठ के आ जाता है तो वो जब वापस आता है हज़रत मुँह सही सलाम के पास तो हज़रत मूसा सलातम खाना भी खा रहे हैं और साथ साथ पूछ रहे हैं कि अल्लाह के बंदे ये बूढ़ी औरत कौन है जिसको इतना मोहब्बत के साथ तो खाना खिला रहा था तो वो नौजवान बच्चा कहने लगा ये औरत कोई और नहीं ये मेरी माँ है ये बूढ़ी औरत मेरी माँ है हालत इतना ख़राब है कि मुँह में दांत भी नहीं है और हर रोज़ मैं इनको ऐसे ही खाना चबा के खिलाता हूँ फिर हज़रत मूसला सलाम ने पूछा कि खाना खिलाने के बाद तेरी वालदा ने कुछ बोला जिसको सुनकर तू हंस दिया वो क्या बात थी क्योंकि हज़रत मूसा आ सलात सलाम उस तलाश में आए थे कि इसको कौन सा अमल है तो वो नौजवान बच्चा था वो कहने लगा हज़रत जी क्या बताऊँ आपको माँ है ना प्यारी बड़ा करती है हर माँ करती है हर माँ अपने बच्चे के लिए वो वो दुआएं करती है हम सुन के कहते हैं कि अम्मा पत्नी कैसे दुआएं कर रही है ये भी हो सकता है लेकिन होगा तो वो भी माँ खाना खाने के बाद हर रोज़ अपने बच्चे को ये दुआ देती कि पुत्र जा तुझे सत्य ही खा रहा हूँ पुत्र तू तो मेरी खिदमत करता है तू तो रात दिन मेरा ख्याल करता है जा रब ताला जन्नत में तुझे मूसा की की अता करे मेरी माँ हर रोज़ मुझे दुआ करती और मैं हंस देता हूँ पत्नी अम्मा किस तरह की दुआ करती है कहाँ वो रब के कलीम कहाँ मूसा लह सलात सलाम और कहाँ मैं एक अदना सा बंदा जिसके नाम अमाल में एक भी नेकी नहीं है तो हजरत मूसा लह सलात सलाम खाना खाते खाते खड़े हो गए और कहा के बच्चे तेरी माँ की दुआ कबूल हो गई है तेरी माँ की दुआ कबूल हो गई है और देख आज मूसा तेरे सामने खड़ा हुआ है और मैं आया नहीं मुझे भेजा गया है रब तला ने मुझे खुद बताया है कि ए जन्नत में फलां बंदा तेरा हमसाया होगा रब तला ने मुझे बताया कि तू जन्नत में मेरा हमसाया होगा तेरी माँ की दुआ रद्द नहीं गई तेरी माँ की दुआ ज़ाया नहीं गई रब तला ने उसको कबूल कर लिया तो हज़रत जी बनी इसराइल कौम का बंदा हो हज़रत मूसा लि सलात सलाम का उम्मती हो और माँ की खिदमत करे और रब तला नबी अम्बिया राम का कुर्ब नसीब कर दे की अता कर दे तो ये तो उम्मत मोहम्मद ही है अगर हम अपने माँ बाप की खिदमत करें अगर हम उनसे दुआएँ लें हजरत जी फिर रब तला हमारे ऊपर भी तो बड़ी मेहरबानियाँ फरमाएगा